रहमान अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक ज़बरदस्त सी टिप आप लोगों के साथ जो है लेकर आई हूँ और ज़बरदस्त सी टिप्स आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। आज की टिप मेरी जो है बलगमी खांसी और चेस्ट इन्फेक्शन को लेकर है। रेमेडी के इस्तेमाल से आप लोगों को जो है किसी भी किस्म की मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और 3 दिन के इस्तेमाल से आप लोगों का जितना भी इन्फेक्शन होगा, जितना भी चेस्ट प्रॉब्लम होगा, वो सब का सब जो है ख़त्म हो जाएगा। जितनी भी जकड़न है, जितनी भी खांसी है, जितना भी बलगम है, जितना भी रेशा है, सबका सब जो है 3 दिन के इस्तेमाल से आप ख़त्म हो जाएगा। खांसते वक्त जो है आपके सीने में से जो आवाज़ आती है खड़खड़ाहट की, वो आएगी। मौसम के दौरान जो है बच्चों में अक्सर जो है इन्फेक्शन पाया जाता है, चेस्ट प्रॉब्लम पाया जाता है, खांसी पाई जाती है। तो ये तमाम परेशानियों के हल के लिए बेहतरीन एक रेमेडी है। और इसके अलावा इसका इस्तेमाल जो है आपके लेडीज़ के अंदर जितनी भी जो है यूरिक एसिड के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है, जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। ये पुराना बहुत ही आजमुदा जो है कावा है के मरीज़ और जिन्हें सांस का प्रॉब्लम है उनके लिए भी बहुत ही ज़बरदस्त ये रेमेडी है। हमेशा एंटीबायोटिक से जो है अवॉइड करना चाहिए और इनको जो है घरेलू टोटके जितने भी होते हैं इसी से इन्हें इनकी प्रॉब्लम्स को दूर करना चाहिए। चलते अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप लोगों ने क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों ने जो है 1.5 इंच का जो है इस तरह से अदरक का एक पीस ले लेना है। आप लोगों ने बिल्कुल फ्रेश अदरक का इस्तेमाल करना है और इसका जो है छिलका बहुत आराम के साथ जो है बारीक बारीक इसका छिलका आप लोगों ने उतार लेना है। कबाब बनाने के लिए जो है मुझे इन 2 चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी और इन 2 चीज़ों के साथ ही जो है आप लोगों का कबाब जो है बनकर रेडी हो जाएगा। और ये वो 2 चीज़ें हैं जो कि हर घर में पाई जाती हैं, हर वक्त हर घर में मौजूद होती हैं। ये इसमें ना तो कोई हार्मफुल कोई चीज़ मैंने इसमें ऐड की है और ना ही इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ मैंने इसके अंदर इसमें इस्तेमाल करूँगी जो आप लोगों की पहुँच से जो है दूर हो। एक तो है मेथी दाना और एक जो है अदरक, और ये दोनों ही बहुत ही ज़्यादा जो है फ़ायदेमंद हैं, बहुत ही ज़्यादा इनके इस्तेमाल के फ़ायदे हैं। दाना का जो है इन जोड़ों के दर्द के लिए बहुत ही ज़्यादा जो है फ़ायदेमंद है, इसी के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। नबी में भी इसका बहुत ही ज़्यादा इसके फ़ायदे का जो है इसका बताए गए हैं। अदरक में कुदरती तौर पर एंटीबायोटिक पाए जाते हैं, जो है फेफड़ों की सोजिश, गले की सोजिश और खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। से जो है ये खांसी और फेफड़ों के इस्तेमाल के लिए जो इसका इस्तेमाल किया जा रहा है और ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसके अदरक के जो है छोटे छोटे पीसेस कट करके जो है मैं इसे मेथी दाने के अंदर इसे ऐड कर लूँगी। जो है इसके अंदर जो है मैं पानी ऐड कर दूँगी और उसके बाद इसको अच्छे से आप लोगों ने बॉयल कर लेना है। क्वांटिटी जो है दोनों की क्वांटिटी जो है मैं इसके अंदर जो है 5 से 6 कप जो है इसे अंदर कवा बनाऊँगी। तो आप लोगों ने क्या करना है, इसके अंदर 6 कप जो है इसके अंदर पानी ऐड कर देना है। ये इतना पकाना है कि आप लोगों ने 1 से 1.5 हिस्सा जो है इसका पका के आप लोगों ने अच्छे से इसे पका के खुश कर लेना है। रेशो से जो है आप अपनी क्वांटिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इसी तरह से आप अपनी जो है अपनी कावे को बना सकते हैं। तो आप लोगों ने क्या करना है, इसके बाद अपने कावे को पकाने के लिए जो अपने चूल्हे पर रख देना है। और अगर 3 कप पानी के अंदर आप 1 चम्मच जो है मेथी दाना का डालेंगे तो ये आप लोगों का 1.5 कप बनकर रेडी हो जाएगा। चीज़ें ना सिर्फ आप लोगों को खांसी को आराम देंगी, आपके गले को, अपनी सोजिश को, आपके फेफड़ों को और इसके साथ साथ जो है आप लोगों के जोड़ों के जितना भी प्रॉब्लम होगा इसको भी ये दूर करेगी। एसिड को ये कम करती हैं। सर्दियों में जोड़ों के दर्द के जितने भी पेशेंट्स हैं वो इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। लोग इसे जो है सुबह के टाइम बनाकर रख लें और उसके बाद आपने पूरे दिन के अंदर जो है वक्फे से जो है 3 टाइम आप लोगों ने इस कावे का इस्तेमाल करना है। आधा कप आप लोगों ने इस्तेमाल करना है दोपहर, शाम, और आप लोगों ने डेली इसको जो ताज़ा इस्तेमाल बनाना है। यहाँ ये पककर रेडी हो चुका हुआ है। 15 मिनट अब मैंने इसे पकाया है। 15 मिनट आप लोगों ने इसे पकाने के बाद जो है इसे 1 कप जब इसका खुश्क हो जाए तो आप लोगों ने इसको 1 कप के अंदर जो है अपना निकाल लेना है। आप लोगों ने सुबह, दोपहर, शाम आपने 3 टाइम आपने इसका इस्तेमाल करना है। आधा कप का इस्तेमाल करना है आप लोगों ने। इसके बाद अगर सर्दियाँ हैं तो सर्दियों में आप लोगों ने जो है इसके अंदर शहद का इस्तेमाल करना है। शहद बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, खांसी के प्रॉब्लम को दूर करता है। गर्मियाँ तो गर्मियों के दौरान आप लोगों ने जो है इसके अंदर शहद का इस्तेमाल नहीं करना। आप लोगों ने चीनी का इस्तेमाल करना है या शक्कर का इस्तेमाल करना है, क्योंकि शहद जो है बहुत ज़्यादा गर्म होता है और ये कावा ऑलरेडी पहले से ही बहुत ज़्यादा गर्म होता है, सिर भी बहुत ज़्यादा गर्म होती है। देखिए आजकल मौसम चेंज होना शुरू हो गया हुआ है और आजकल जैसे ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा इन हो रही है बच्चों के अंदर, तो आप लोग इसका इस्तेमाल, कावे का इस्तेमाल ज़रूर करें और ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। 3 दिन आप लोगों ने इसका इस्तेमाल करना है। 3 दिन के अंदर अंदर जो है आप लोगों का जो है जितना भी इन्फेक्शन होगा, जितना भी रेशा होगा, बलगम होगी, सबकी सब ख़त्म हो जाएगी। जकड़न, सांस की तंगी और जितना भी रेशा होगा सबका सब ख़त्म हो जाएगा। बच्चे जो कि 2 से 3 साल के बच्चे हैं तो उन्हें आप जो है बस 1 चाय का चम्मच जो है इसे इन्हें दे सकते हैं। बच्चों के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। 1 से 2 चम्मच चाय के, इसके अलावा आप लोगों ने बच्चों को इसकी ज़्यादा क्वांटिटी नहीं देनी।
मन जो है आमतौर पर जब मौसम बदलता है तो ये बच्चों में ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा पाई जाती है। इसके साथ साथ जो है बड़ों के अंदर भी ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा इन होती है। आप लोगों ने इन बदलते मौसम में इसका इस्तेमाल ज़रूर करना है। तो आई होप आप लोगों को मेरी ये टिप अच्छी लगी होगी, ये रेमेडी अच्छी लगी होगी। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। आयशा ज़ीशान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।